तो भाई वेलकम टू अनदर वीडियो। तो आज भाई यार ये भैया जो है ये भाई मतलब एक हेलीकॉप्टर लेके आए और वो हम भाई अनबॉक्स करने वाले हैं। तो भाई देखो भाई बाल कैसे कर दिए हीरो जैसा। ये देखो हेलीकॉप्टर। हाँ भाई हेलीकॉप्टर पुराना है बट भाई इन्होंने कभी भी ओपन नहीं किया है। तो आज भाई हम ओपन करके देखते हैं क्या क्या इसमें चीज़ें। तो लेट्स गेट स्टार्टेड ब्रो। तो फर्स्ट आपको ये देखने मिल जाता है। वाह भाई मस्त है भाई। भाई नीचे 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 रखो बेड पर। ये देखो भाई। हाँ भाई ये है इसका रिमोट। इसमें 2 बैटरी लगता है, सिर्फ और सिर्फ 2 बैटरी लगता है। तो भाई वो आई थिंक भैया ने लगा दिए ना। और इधर से ऑन का बटन है। हाँ भाई कर दिया, फिर झांकेगा तो रेड बटन जलेगा। ये है यूपी, मतलब ये जोर से करके उड़ेगा, हेलीकॉप्टर तो उड़ेगा। ये स्टार्ट बटन है। ओ भाई ये मस्त है। और भाई भैया आपका ये चार्ज वाला है क्या? हाँ, ये इधर चार्जर, कोई भी चार्जर से चार्ज कर सकता हो। हेलीकॉप्टर दिया हुआ था पर मैंने खो दिया। ये देखो उसने जो भी चार्जर, थोड़ा सा दिखाओ ना। जो भी चार्जर से ये देखो इधर कोई सा भी आप से चार्ज कर सकते हो। और देखो थोड़ा सा चार्जर मैं दिखा दे रहा हूँ। हाँ देखो, इधर से लाइट जलता है, ऐसे घूमता है। ओ भाई मस्त है भाई। फिर से एक बार घुमा के दिखाओ तो। ओ भाई लेकिन ये भाई उड़ नहीं रह रहा क्योंकि भैया ने आई थिंक चार्ज नहीं किया ना भैया। हाँ, इधर देखो स्पीड का, हाथ से भी इसे कंट्रोल कर सकते हो। इधर ऐसे करके हाथ से भी कंट्रोल कर सकते हैं। वाओ। और भाई मैं आपको अच्छे से थोड़ा सा रिमोट का एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो इससे भैया ने बोला था कि इसे ऑन करना है। हाँ ऑन। और मुझे समझ में आ रहा है। इसको फर्स्ट तो ऐसे ऑन करना है, थोड़ा सा बस ऐसे ऑन होते हैं हमारा जो हेलीकॉप्टर। और इससे आई थिंक स्पीड उठता है यस ना। और इससे चलो भाई ऑफ कर देते हैं। इससे भाई ऑन और ऑफ होते हैं। देखो अरे भाई तुम मत करो ये कर रही है ये कर रही है। और भाई इसके पीछे भाई बैटरी लगता है, इधर 2 बैटरीज। और कभी भी ये हेलीकॉप्टर को डस्टबिन में मत डालना। क्यों भाई? उसका तो रीजन बताओ। स्मार्ट वॉच वाले वीडियो में भी आपने बोला कि मतलब नहीं डालना है और आपने उसका रीजन भी नहीं बताया था ना। जब बारिश आते है, पानी लग जाते हैं, और थोड़ा सा भी चार्ज होगा ना, वो मतलब करंट भी लग सकता है। ये तो मना भी किया है। अरे हाँ भाई ये देखो मना किया गया है। गुल्लू भैया क्या ये हेलीकॉप्टर, इसको चुप कराइए। ये हेलीकॉप्टर आरसी का है। देखो लिखा भी हुआ है आरसी हेलीकॉप्टर। वाह भाई मस्त है भाई मस्त। अब रिक्लोज कर दीजिए प्लीज, क्योंकि वरना ये ले लेगा। प्लीज रिक्लोज कर दीजिए। तो भाई सॉरी बट भाई हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। वरना भाई ये दोनों हमारा ये बिगाड़ देंगे। बाय। चुप चार्ज नहीं है। देखो चार्ज नहीं है। तो बाय बाय। सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना, शेयर करना और बाय कमेंट्स करके बताना। उड़ रहे